जिन्दगी में वो मर्द बनो जिसे ओर अच्छा है वो मर्द नहीं जिसे ओर अच्छा ही है पानी सिरके उपर जा चुका है अब तो जंग पक्की है और मयान पर नजर गड़ाने से क्या होगा तलवार तो तोलिये में रखी क्योंकि आज से पांच साल बाद कोई ये नहीं पूछेगा कि तेरी कितनी गलफ्रेंड है वो ये पूछेगा कि तुने क्या किया और क्या कमाया कोशिश है कोश धर दिखाने कि मैं निरबर अपनी हमदर्ती पर हूं और हार नहीं मानूगा उस सक्षण तक जब तक मैं इस धर्ती पर हूं मैं बघला नहीं लूँगा उनसे बस अपनी मेंट पर जो जो दूगा उन्हेंने तोड़ दिया था मुझे कान्स की तरह सालों को पसीने की जरण ने चोड़ दूँगा शेयर जरा बारीकी से सुनना मेरे दोस्त वरना नुक्सान मोठा पड़ जाएगा ये तो वक्त वक्त की बात अधिनाब कुछ मजबूरी ने रोक रखा हमें वरना जी दिरूडेंगे या आसमान छोटा पर जाएगा लोग पूछते हैं हमसे के तुमारे खुन के अंदर इतनी देश वक्ती के से हम कहते हैं उनसे कि ये असर है उस मिठ्टी का जो हम बच्पन में खाया करते थे जै इन मेरे देश के फोजी जैसा पूरी दुनिया में कोई जवान नहीं सासे सरहदों पर गिरवी है उसकी पर गिरवी उसका इमान नहीं कहते नहीं बनता कुछ करना पड़ता है बुलाकर शारी मुश्किलों को अपनी जिद पे अड़ना पड़ता है इतना आसान नहीं है सपनों का हकीकत हो जाना जितनी चाल चलनी है चल ले जो अंत में पुरी बाजी पल्टेगा वो जो करूं है अब जितने दाव पेंच लगाने या लगा ले जो अंत में पुरी बाजी पल्टेगा वो जो करूं है और यह बात बात पर ज़्यादा ओडर मत दे तरह बाप का नहीं अपनी मा का नो करूं क्या डूंड रहे हो मेरे अंदर मेरे जहन में सिर्फ और सिर्फ मन्जिल का सुखाम मिलेगा और मेरे बेटे इश्क करना है तो सच्चा कर या तो महबत मिलेगी या मुकाम मिलेगा अगर मन्जिल सामने दिख रही हो तो हम रास्तों को पेचीदा कर देते हैं और हम बंदे जरा टेड़े हैं जनाब लेकिन आप छोट सोको सीधा कर लेते हैं चुप चाप रहने लगा हूँ आज कल बहुत चुप चाप रहने लगा हूँ आज कल क्योंकि बोल कर मैंने खुद का बहुत नुकसान कर लिया है नसीब बिगड़ा तो गूंगे बुराई करने लगे हमारे कद के बराबर ना सके जो लोग हमारे पाउं के नीचे खुदाई करने लगे बिना महनत के कुछ भी नहीं मिलता मेरे दोस्त खुदरत चिडिया को भी खाना देती है लेकिन खोसले में नहीं आज की महनत तुझे कल पहचान देगी कि तेरी आज की महनत तुझे कल पहचान देगी हर वो लंबी रात जो तुने महनत करके बिताई है वो तुझे कल जरूर उसका एनाम देगी बस एक बार बेडिया खुलने की देर है इन सारे मिलावटी परिंदों को मुठी में जखड़ लूँगा कि बस एक बर बेडिया खुलने की देर है इन सारे नकली परिंदों को मुठी में जखड़ लूँगा और तुम बांगते रहना भीक अपनी जीत की इन पत्थर की मूर्तियों के आगे जब तक मेरी माँ मेरे साथ में पूरी दुनिया से लबनूँगा आरे भाईयों नाम ऐसा बनाऊंगा लोगों के वीच में जो लोग छोड़ के गएते ना वो ही बोलेंगे दोस्तता मेरा मैं जिन्दगी को अपना मैदान और मुसीबतों को अपना कोच रखता हूं मैं जिन्दगी को अपना मैदान और मुसीबतों को अपना कोच रखता हूं और ये शोफ वाले जरा मुझसे दूर रहे एक सल्यूट उन लड़कों के लिए जो किसी लड़की के पीछे नहीं दोड़ते बल्कि देश के लिए ग्राउंड में दोड़ते हैं गोर से सुनिएगा दसजार की वरती में एक लाग लोग दोड़ते हैं रेस में नहीं देखा है मेरे बारत देश में एक लड़का जब आर्मी की तयारी करता है तो जी जान लगा देता है रात दिन एक कर देता है हम में आपैं सुन सबसे पंगा ले लह ना पर जो बंदर-aremy की तियारी कर रहा ही न है कि नसा मंचिल कहय और गुरूर इमान का थे फरीत ने चले हो फलीव कि enfants यह जो भी वने पे स्वह कुरार है उनसे बस मैं इतना कहना up तो दूझस देश के अगर तुम भक्त नहीं तो ना मा का तूने दूध पिया जुनून ऐसा है कि रेगिस्तान में बाग लगा दूंगा तो मेरी गल्टी पताते रहना पंको से नहीं यारों, होसलों से उडानोती है अरे तेरे गिरने में तेरी हार नहीं, क्योंकि तो आदमी है, अवतार नहीं इसलिए गिर, उठ और आगे बढ़ उजालो मैं मिल ही जाएगा खोई न कोई तलाश उसकी करो जो अंधेरों में साथ दे मैं तब तक कोशिश करूगा जब तक मैं जीटा जाओ सभी को खलता है मेरा मशीूर हो नगौना है क्या खुझ के बेरों पर खड़ा हो नगौना है जीने का अपना अलग तरीका है अगर आपके दिल में इंडियन आर्मिय के लिए जरा से भी रिस्पेक्ट है तो प्लिस वीडियो को पूरा देखिएगा कि फौजी बनना कोई मजाग नहीं है बातें नहीं खांबडे करो क्योंके आजकर लोगों को सुनाई कम दिखाई ज्यादा देता है परों को खोल जमाना उलान देखता है एक बंदा बोला, अरे ये बिजनेस उनका है, जँनके पास कुछ नहीं है demand ये है सरीर, लड़किए उगों पटाने के लिए नहीं है जनाम ये है सरीर है, उन कुट्तों के लिए कि मुझे नहीं मालूम के डर किसको कहते हैं मैं मोत मोत के बगार चुकर आया हूँ और हारने का तो सवाल ही पैदा नहीं होता मैं अपनी मा के पैर चुकर आया हूँ वक्त लगेगा लेकिन मैं हारा नहीं हूँ मैं किसमत को कोशू इतना बेचारा नहीं हूँ और क्यों तो कोशिश जा रही है मेरी उस आस्मान को छूने की